गाइस, जैन सभी को एंड कैसे हो आप सभी। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं 10 आयुर्वेदिक सिरप जो कॉमन कोल्ड में यूज़ होते हैं। यह है आपका तेजस्सिया सिरप, कफ रिलीफ सिरप। एंड सेकंड पे है आपका हनीटस, यह शुगर फ्री है। और थर्ड पे देखते हैं टसनिल, नेचुरल एंटीटसिव। एंड फोर्थ पे है आपका जीवा भसना सिरप, रेस्पिरेटरी टॉनिक। फिफ्थ पे आपका कैसानिल, कफ सिरप। एंड नेक्स्ट है आपका वसाका। एंड नेक्स्ट आपका है कोफलेट, यह है हिमालय का। एंड नेक्स्ट आपका महर्षि आयुर्वेदा कसनी, कफ मैनेजमेंट। एंड आपका है नेक्स्ट कूका। एंड ऐसे आपका लास्ट में आता है ओफिन। एंड ऐसे ही वीडियो में बने रहें। एंड ऐसे ही वीडियो आपकी नेक्स्ट वीडियो आएगी। एंड उसमें 10 सिरप हम एलोपैथी के जो कॉमन कोल्ड में यूज होते हैं वो कवर करेंगे। तब तक के लिए चाहिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें।